स्वागत है आपका बी न्यूज नेशन में। मैं हूं आबिद हुसैन शेख। बीजापुर में रिटायर्ड पुलिस डॉग का सम्मान 12 साल सेवा के बाद स्टेला और रक्षा को सलामी। बीजापुर से एक दिल छू लेने वाली तस्वीरें सामने आई है। पुलिस विभाग में 12 साल तक सेवा देने वाले 2 डॉग स्टेला और रक्षा को भव्य रूप से सम्मानित किया गया। बीजापुर शहर के पुलिस कवायद मैदान में विशेष प्रोग्राम आयोजित हुआ। जिला पुलिस सुपरिटेंडेंट लक्ष्मण निम्बर्गी इन्होंने दोनों रिटायर्ड डॉग्स को शॉल उड़ाकर और फूलों की माला पहनाकर सम्मान दिया। पुलिस डिपार्टमेंट के लिए ये दोनों डॉग्स की सेवा अमूल्य है। उनकी रिटायरमेंट से विभाग को कमी महसूस होगी। 12 साल तक सुरक्षा और जांच में महत्वपूर्ण योगदान दिया है, कहा विभाग के जिम्मेदारों ने। इसी दौरान कर्नाटका पुलिस की नई पहचान ब्लू कैप पहनाकर शुरुआत की गई। बीजापुर जिले में 15/3/2014 ಅದರ ಒಂದು ವಹಿಸಿದ್ದು 31 ಪ್ರಕರಣಗಳಲ್ಲಿ ನಿಖರವಾಗಿ ಆರೋಪಿತರ ಪತ್ತೆಗೆ ಸಹಕರಿಸಿರುತ್ತದೆ. ಇನ್ನು ರಕ್ಷಾ ಶ್ವಾನವು ಸ್ಫೋಟಕವಾದ ಬೀಳ್ಕೊಡುಗೆಯನ್ನು ಆಚರಿಸಬೇಕಂತ ಹೇಳಿ ಎಲ್ಲರಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ರಕ್ಷಾ ಶ್ವಾನಕ್ಕೆ ಮಾನ್ಯರವರು ಸನ್ಮಾನವನ್ನು ನೆರವೇರಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಎರಡು ನಿವೃತ್ತಿಯಾಗಿರತಕ್ಕಂಥ ಶ್ವಾನಗಳ ಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿ ಹೊಸದಾಗಿ ಮತ್ತೆರಡು ಶ್ವಾನಗಳನ್ನು ವಿಜಯಪುರ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಶ್ವಾನದಳಕ್ಕೆ और खबरों के लिए देखते रहिए बी न्यूज नेशन।